शायद आपको पता नहीं, ट्विटर के लोगो के में आप जिस चिड़िया को देखते हो उसका नाम ले लिया है। और क्या आप जानते हैं दुनिया का पहला कार एक्सीडेंट 1891 में अमेरिका में हुआ था। एक और फैक्ट कि दुनिया की पहली एम्बुलेंस कुछ ऐसी दिखाई देती थी। आखिरी और मजेदार फैक्ट यह है